तो दोस्तों ये 16 HP का रिंग पिस्टन अभी ना खोला है, तो अभी रिंग चेक कर रहे हैं। गैप भी देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा जो है ना उसके अंदर गैप है। तो ये ऑरेंज तस्वीर उसादन में कहना पे आए, जब कोई मैसेज पढ़ाना पे मैसेज पढ़ाना पे क्या आधा बच्ची तो पूछ रहा। अरे भाई ना जी भाई लाना बोलो हाँ मैं ना को तो मैं रिंगा पाँच छोड़े सा, लेकिन गिल्ला नहीं देना कोई नहीं, मैं कोई देख दो। हाँ पूरी माचे पीली नहीं चाहती के लावना पौंदा स्लीप रिंग स्लीप तो ही ते स्लीप हाँ 2000 तो उत्ते होगा स्लीप। तो दोस्तों अभी इसकी रिपेयरिंग कर रहे हैं। अभी तो पहले इसको खोला था, तो अब इसको जो ना वो जोड़ रहे हैं। तो स्लीप अंदर लग चुकी है और ये है अलग की रिंग। मिस्त्री का हार और गेंद यार, इस इलाके दे जल मिस्त्री जाल ले इस गल का तो समझ नहीं इला में पता नहीं साढ़े वक्त में फेर कोई लगा खला ये हो यार दूसरा पड़ा कह रहे हो तेरा कैसे पीछे व्हील प्लेट व्हील प्लेट मोबाइल ना खलोंदा सारे मिस्त्री बैग इसे ध्यान ही के ना के तस्वीर पहन हो बात और यार जान की मिस्त्री करेंगे ना जान को तो 20 रुपए संगत दे मिस्त्री कोई आखे ही न लगे तुसी लोड दे पड़ो ए ले ये दो चाड़नी नहीं दे हां ओते चाड़ भाई मिस्त्री आखन भाई वो ले आओ जथे ओ नेट वेक्सन तो ता नहीं आज का सारे वे अली जो यार उधर निजामाबाद कहते थे आजी पठान दे रहा बस मैं तो बाबू ना कर। तो दोस्तों अभी पिस्टन जो है स्लीव के अंदर डालने वाले हैं। जी चंगा चढ़ मेरी तस्वीर चढ़ मेरे को मिस्त्री ने फोटो कोई नहीं पीटर दी तो ना सारे मिस्त्री लगा के संग दिखावा इस पीटर जा है इतने मिस्त्री आए मेरी एक वेड़ी ने सारे दी जाननियां ओ बात फोन साढ़े देर करे से भाई कितने पैसे अरे वाह सौदा बढ़ा ले यार सौदा नंबर मेरे दे सबला नंबर है ना। तो दोस्तों ये है 16 HP का गैस कट CH कंपनी का। तो अभी इसको लगाते हैं। तो ये लग गया, तो अभी इसका हेड जो है ना वो कंप्लीट हो पूरा साफ़ हो चुका है। तो उसको अभी लगा कर फिट कर देते हैं, फिर स्टार्ट करेंगे, चेक करेंगे इंजन को। जी दोस्तों तो अभी स्टार्ट करने वाले हैं इंजन को। रिपेयर हो चुका है। ये बड़े क्या बोली पहले बड़ा सुथरा हो हाँ हाँ बंद नहीं है जितना लगा चलो डीजल उत्तर जिस बोल के लाग तो नहीं चलना पई रही ना और आवाज तक जाल में
Nice. चाचा जी पट्टा लेके बैठा है किस टाइम चले ना ये dog हाँ जी। तो ये दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको हमारी आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज़रूर कमेंट करना। थैंक यू, शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। थैंक यू, शुक्रिया।